ये कभी कभी भाई वायर ये जाम होता है तो इससे भी आवाज़ आने की समस्या हो जाती है और बैठने में भी परेशान कर देता है, इसलिए इसको जो है ऑयलिंग करना ज़रूरी होता है। इसको बिठाने का बिल्कुल आसान तरीका, इस तरीके से इसको फिट करना चाहिए, बिल्कुल आसान तरीका। ये लग गया, कुछ नहीं करना पड़ा हमें, कितना आसानी से बैठ गया। ये हमने लगा दिया। 14 की गोटी, 14 की गोटी हवा खोल दो, हवा खोलो। ये हम गम की मदद से इसको हमने इसको टाइट कर दिया। इसको ज़्यादा टाइट करेंगे तो स्लीप भी आता है, इसलिए हम बाकी का इसको पहले से चेक करेंगे कभी ये स्लीप हो जाए। क्योंकि प्रेशर बहुत तेज़ है, इसीलिए हम इसे, ये हो गया बिल्कुल कंप्लीट। अब हमने ये दांत इस तरीके से उठा लेने, ये बैठ गया। ये वाटल और ये नट, फिलहाल इसको हम फुल टाइट करने वैसे चालू कर देते हैं, बाद में हो जाएगा वैसे। ये हम ये हमारे सोकर के बोल्ट, ये लगा, इन्हें हमेशा आगे की तरफ से लगाओ। ठीक है, ये दो वाटर लग गए, ये 2 मिनट लग गए। 1 मिनट और कहाँ है इसका? खोल का आज से भी रेडी कर सकते हैं, मगर गन है तो हम गन की मदद से इनको प्लेट लाओ, खुद इसको उठा के लाओ। बाटला का पाना ला, एक्सल चेक कर, इस गाड़ी का एक्सल चेक कर। बंद कर दो क्या जिम भाई, बंद कर दो क्या? टाइप है नहीं, वीडियो बनाना का वीडियो बना रहे हैं। ये देखिए यहाँ उठा, ये हम बहुत आसान तरीके से लग जाएगा। इस प्रकार से उठाओ, ये कैलिपर का बोल्ट, इसके अंदर चूड़ी होती है, यहाँ पर इसमें लगता है ये पीछे से। ये हम ये लग गई। इसी प्रकार दूसरा बोल्ट नीचे से लग जाएगा, ये भी लग। हवा बंद कर दो। ये हो गया। ये हो गया। इसको यहाँ बैठाओ इस तरीके से और ऐसा लगा दो। ये दांत नीचे की तरफ रहना है, इसमें पिन लगेगी। ये हो गया हमारा कंप्लीट।